आज हमारे पास वेस्पा आई है। ये देखिए, इसमें ब्रेक आवाज़ करती है जब ब्रेक मारते हो, ब्रेक भी प्रॉपरली लगता नहीं है। तो चलिए देखते हैं, मैं इसका ब्रेक पहले खोल लेता हूँ। पिन में भी इसका वो केबल जाम है। अब हम इस कैप को निकालेंगे पेचकस की मदद से, इस तरीके से। ये कैप हमने निकाल ली है। अब हम यहाँ पर जिस तरीके से मैंने पाना यहाँ फंसा हुआ है साइलेंसर के साइड, और ये 24 नंबर के बॉक्स पाने की मदद से बीच वाली नट को खोल लेंगे। अब हम पहिए को बाहर निकाल लेते हैं। चालू है ना। चलिए देखते हैं कि जो ब्रेक शू है ये भी, इस पर पहले मार्किंग कर लेते हैं ताकि ब्रेक शू यहाँ से वहाँ नहीं लगे, जो अपनी जगह पे है वही प्रॉपर जगह पे ही वापस लगे। अब पेचकस की मदद से ये दूसरा वाला भी ब्रेक शू निकाल लेता हूँ। ये ब्रेक शू निकाल लिया है मैंने, आप देख सकते हो। अब हम निकालेंगे इसका ब्रेक कैम। ये यहाँ से जो ब्रेक कैम का बोल्ट है उसे खोल लेते हैं। ये ब्रेक कैम लीवर को हल्का सा ठोक के बाहर निकालेंगे। ये ब्रेक कैम निकल चुका है। तो चलिए इस ब्रेक कैम को पहले हम इसे क्लीन करेंगे। सबसे पहले हम इस ड्रम में जो धूल वगैरह है लगी है, ब्रेक शू का जो हुक्का होता है, इसको हम क्लीन कर लेंगे। ब्रेक शू पे भी मार देंगे एयर। अब हम ये सैंड पेपर है, इसकी मदद से हम इसका जो ड्रम पे जो जंग लगा हुआ पार्ट है, जो वही नॉइज़ करता है, उसे हम क्लीन कर लेंगे। और ये ब्रेक शू है जो पॉलिश हो चुके हैं, तो उसे भी हम क्लीन करके थोड़ा रफ कर लेंगे ताकि हमारा ब्रेक प्रॉपरली लग सके और ब्रेक नॉइज़ भी नहीं करता है। इसमें ब्रेक नॉइज़ करने का यही कारण होता है कि ड्रम पे अगर जंग लगा हो तो उसकी वजह से ब्रेक नॉइज़ करती है। और ब्रेक कैम्प ये जो हमने इसलिए खोला है ताकि इसका जो ब्रेक चिपक रहा था वो नहीं चिपके, ये जाम था तो ये फ्री हो जाएगा, तो उसकी वजह से ब्रेक नहीं चिपकेगा। तो चलिए ये अब मैं मोटर ऑन कर देता हूँ। ये तार का ब्रश मैंने आगे लगाया हुआ है। अब मैं ये ब्रेक कैम को क्लीन कर लेता हूँ इस तरीके से। अब हम ये जो अंदर वाला ब्रेक कैम्प में ये जो होल है उसे भी हल्के पेट्रोल वाले कपड़े से या तो मिट्टी के तेल से थोड़ा क्लीन कर लेंगे ताकि उसमें भी थोड़ा बहुत जो मिट्टी विट्टी लगा हो वो क्लीन हो जाए इस तरीके से। देख सकते हैं आप इस तरीके से। अब हम इसे ब्रेक कैम को ग्रीस लगाएंगे। और ये प्लेट में भी हल्का सा ग्रीस लगा देंगे।
हल्का हल्का ग्रीस हम ब्रेक कैम के ऊपर लगा देंगे। और ये ब्रेक कैम्प लीवर है, इसमें एक स्लॉट लाइन दिया होता है, सेम लाइन टू लाइन हम मैच करके ब्रेक कैम लीवर को लगा देंगे। इस तरीके से बंद कर। हाँ। अब हम ये जो ब्रेक शू है उसे थोड़ा कपड़े से क्लीन करके जहाँ हमने जो मार्किंग किया हुआ है वो पहले देख लेंगे कि मार्किंग कहाँ किया हुआ है। देखिए यहाँ मार्किंग किया हुआ है और ऊपर की साइड मार्किंग किया हुआ है। तो जो ब्रेक शू जहाँ का है हम वहीं वापस लगाएंगे। अगर ये ब्रेक शू आगे पीछे हो जाएगा तो ब्रेकिंग में प्रॉब्लम आ सकता है, ब्रेक कम लग सकता है या ब्रेक शू ज़्यादा कम पकड़ सकता है। तो जहाँ से हमने मार्किंग किया था सेम वही जगह पे हम ब्रेक शू वापस लगा रहे हैं। चेक कर लेता हूँ ब्रेक कैम फ्री है, ये भी मैंने चेक कर लिया। अब ये जो ड्रम है उसे भी कपड़े से क्लीन कर लेंगे और उसे हल्का सा ग्रीस मारेंगे ताकि ये ड्रम शाफ्ट में जाम ना हो, इसलिए अब इसे भी क्लीन कर लेते हैं। अच्छा गप रहा है गाड़ी को। अभी हम पहिए को वापस लगा देंगे। इस तरीके से हमने पहिए को अंदर लगा दिया है। अब पहिए को हल्का सा उठा के शाफ्टिंग जो शाफ्ट है उसमें सेट करके इसे आगे पीछे करके हम थोड़ा सा पहिया बैठ जाएगा। अब इसका जो नट है हम उसे वापस लगा देते हैं। नया डालना पड़ेगा अभी लाके वापस। इसे दूसरा कुछ हो तो देख कस लो लेते हैं। ये नट को कस लिया। फाइनल कसने के लिए हम यहाँ पर ये जो फिक्स पाना है उसे साइलेंसर के पास अटकाएंगे, साइलेंसर के क्लैंप से इस तरीके से। और ये इस नट को हम फुल कस के टाइट कर देंगे ताकि ये खुल ना पाए। इस तरीके से अभी हम जो कैप निकाला था ये कैप को भी प्रेस कर देंगे। अब हम ये केबल चेक कर लेते हैं, जाम तो नहीं है, ये फ्री लग रहा है, जाम नहीं है। अब इसे केबल को ब्रेक कैम लीवर में डाल देता है और पीछे की ये नट है उसे कस के ब्रेक टाइट करते हैं। और ये जो ब्रेक कैम का लीवर मैंने आपको दिखाया इसे भी हम उसकी पोजीशन में लगा देंगे। ब्रेक कैम लीवर का बोल्ट को हम कस देंगे। अब हम इसकी ब्रेक भी कसेंगे। इस तरीके से हम ब्रेक चेक कर लेते हैं कितनी टाइट लूज है। ये देख सकते हैं ब्रेक इसका टाइट है और पिछला वाला पहिया भी फ्री चल रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश। थैंक यू वेरी मच।